जरा सी भी खराश होती है ना तो दिल घबरा जाता है। आज मेरी चाय में तो तुलसी डालना। हाँ हाँ, 5 तरह की तुलसी डालूंगी। 5 तरह की तुलसी? आज के जमाने की तुलसी। डाबर तुलसी ड्रॉप्स में है 5 तरह के तुलसी के एक्सट्रैक्ट और एंटीऑक्सीडेंट जो सर्दी खांसी से दे आराम और देता है इम्यूनिटी। अब से रोज डाबर तुलसी ड्रॉप्स। बिल्कुल। डाबर तुलसी ड्रॉप्स, साइंटिफिकली टेस्टेड इम्यूनिटी बूस्टर।